रोज़े रोशन की मानिंद आया है। की गई जो ऊंचा बैल और रोल्स रॉयस की मदद से आविष्कार किया गया, जो कि इस बात की नवाजी है कि नवाब ऑफ बहावलपुर एक रोशन और मजबूत पाकिस्तान के अमीर थे। जिससे उस दौर में बसने वाले लोग का रहन सहन, तहजीब व तमद्दुन, माशरती और समाजी रवादारियां नया है। सकाफती फन गुज़ागरी में आज भी बहावलपुर को मलका-ए-दामाद, रिवायती फारसी फन गुज़ागरी को मुगल बादशाह नवाब मीर सादिक मोहम्मद फारसी के दौरे हुकूमत में सलमान की और को ज़ाहिर करता है। आदमी निज़ाम से आने वाली खुशहाली और निज़ाम ज़ात महल पर अब्बास की हुस्न से ज़ाहिर किया जाता है, जो एक मुस्तक़िल और मजबूत मईशत की अमाज़ी है। सूफी शायर हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह को तोहफे के तौर पर एक बहरी जहाज, जो इस दौर में लोगों की ज़रूरत का मौसूल जरिया, जिसे इसी साल सफाई के बाद इंजस्मी का नाम दिया गया। से की जा रही है। इस दौर के तिब्बी और तालीमी इदारे आज भी अपना एक मुनफरिद मकाम और शनाख्त रखते हैं। मरकज़े इल्म आगाही, फजीलत एक शानदार मस्जिद इस्लामी फन तामीर का एक मुनफरिद शाहकार है। उन्नीस सौ सैंतालीस में क़याम पाकिस्तान को महल की इमारत में पाकिस्तान के सबसे निराली परचम से दिखाया जाता है। मुसलमानों ने हिंद की पाकिस्तान में हिजरत को इमारत में बनते खाकों से नुमाया किया जा रहा है। तारीख के आईने में जानने से मालूम होता है कि उस वक्त की हिजरत मुसलमानों ने बड़े सगीर की लाजवाल कुर्बानियों से की। पाकिस्तान और रियासत बहावलपुर के परचम के मिलने के अमल से दिखाया जा रहा है। नवाब ऑफ बहावलपुर के पाकिस्तान से इलाक के बाद उन्हें मुस्लिम पाकिस्तान का लक़ब दिया गया। बहावलपुर का पाया तख्त है, जिसमें चमकारा हिरन, काला हिरन, नील गाय, तीतर, दिलोर आज भी इसकी खूबसूरती में इजाफा करती है। चमकारा हिरन और ऊंट आपकी बसात की नजर। आज भी चमकारा हिरन में उस दौर की याद ताज़ा कर देते हैं, जिनको देखकर इंसान कुदरत के शाहकार से
सहराए चोलिस्तान में रात के मंजर को फ्लेक्सी इफेक्ट से दिखाया जा रहा है। निगाहों के सामने है पाकिस्तान के आलिशान माजी, रोशन आज और बेमिसाल मुस्तकबिल का मंजर। ये महल एक पुरअज़्म कौम के शानदार सफर का मीन है। वो कौम जिसके काफिले में मौजूद इंसानियत दोस्त मुफक्किर, अहले इल्म, शायर, दानिश्वर, साइंसदान और शानदार खिलाड़ी एक ज़िंदगी के आखिर की सूरत में हमेशा काबिल रहे और इन्हीं से बातों से हमारी गाड़ी मुनव्वर बनी। नूर महल माजी की ये आज भी मुखलिफ तारीख के लिए पसंदीदा तरीन काम है और हर आवाम की निगाह